हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं किसी सिरप के बारे में जो कफ सिरप है और नाम है इसका अल्कोफ ऑरेंज। बात अगर इसके फार्मूले की करें तो इसमें होता है ब्रोमोक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, टर्बिटालिन सल्फेट एंड रिफेंसिन एंड मेंथॉल सिरप। इस सिरप का वजन 100 ml होता है और बात अगर इसके MRP की करें तो MRP है इसकी 85 रुपये और यह एक अल्केम लेबोरेटरीज लिमिटेड कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर की गई है। अब बात करेंगे इसके फ़ायदे के बारे में। इस सिरप का उपयोग कब और कैसे करना चाहिए। इस सिरप का उपयोग सूखी खांसी, बलगमी खांसी या किसी भी तरह की खांसी में इसका उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग बड़ों में प्रत्येक दिन 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच शाम को और 2 चम्मच दोपहर में किया जाता है और बच्चों में उम्र के हिसाब से डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही डोज तय करें। इस सिरप के इस्तेमाल करने से सूखी खांसी, बलगमी खांसी या किसी भी प्रकार की खांसी हो उसको चुटकियों में दूर करता है। अगर आप भी खांसी, कफ से संबंधित परेशान हैं या काफ़ी दिनों से खांसी आ रही है, इलाज कराने के बावजूद भी खांसी ठीक नहीं हो रही है, तो इस सिरप का उपयोग आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार कर सकते हैं और उसके द्वारा दिए गए दिशानुसार ही इस सिरप का या अन्य दवाओं का सेवन करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको शुक्रिया।